पल्सर 125 बेसिस का मॉडल है। इस गाड़ी को आप लोग देख पा रहे हैं, नया गाड़ी है और आपको मैं दिखाता हूँ, बहुत ही नया है। टैंकी का इधर में E20 लिखा है और इसका किलोमीटर में आपको दिखाता हूँ कितना किलोमीटर चला है। 9999 इतना किलोमीटर चला हुआ है और इसका इंजन से एक साउंड आ रहा है कट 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 के, तो आप लोग देख पा रहे हैं। तो इस साउंड को आप लोग गौर से सुनिए, तो क्या साउंड हो सकता है आप लोग को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना।